दोस्तों देखो ये लड़का कैसे जाम के अंदर से ट्रक के नीचे से ही बाइक को ले जाने की कोशिश कर रहा है। ये ट्रक स्टार्ट खड़ा हुआ है, उसके बाद भी ये लड़का इसके नीचे से निकलने की कोशिश कर रहा है। सोचो अगर इस ट्रक वाले ने थोड़ा सा आगे ले लिया तो इस बंदे का क्या हाल होगा। और सभी लोग ट्रक वाले की ही गलती बता देंगे बाद में। तो भाई 5 मिनट लेट पहुंच जाओ, लेकिन अपनी जान को जोखिम में मत डाला करो इस तरह से, तो कभी भी नहीं। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करो ताकि लोगों को पता चले कि ट्रक वाले हर जगह गलत नहीं होते, कहीं कहीं तो बाइक वाले या छोटी गाड़ी वाले भी गलत होते हैं।